और यहाँ पर आपको ख़बर दें, सऊदी अरब के मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश के बाद सैलाबी सूरत हाल पैदा हो गई। मुसलसल तेज़ बारिश के बायस दर्जा हरारत में कमी देखने में आई है। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक मुख्तलिफ इलाकों में मूसलाधार बारिश के बायस घरों में पानी जमा हो गया। गैर मुल्की ख़बर रसां इदारे के मुताबिक शहरी दिफा के अहलकारों ने घरों में महसूर मकीनों को कश्तियों के ज़रिए दूसरी जगह मुंतकिल किया। दूसरी जानिब मदीना मुनव्वरा की एक वादी में सैलाब में फंसे हुए 2 शहरियों को हेलीकॉप्टर से बहिफाजत रेस्क्यू कर लिया गया।